ता संगवारी मन आज मिले हूँ लावा ब्लेज 5G। आज करूँ मैं एकर अनबॉक्सिंग। तो फटाफट देख लेथन एकर बॉक्स में का है। ठीक है, सबसे पहले ये बॉक्स है जिसमें लिखा है लावा ब्लेज 5G। एक डहर लिखा है प्राउडली इंडियन, पाछू डहर बहुत सारा फीचर दे है। दो ठन कलर के आते है लावा और ये प्रीमियम ग्लास बैक 2K 580p और बाकी जो भी है तिल देख लो। ठीक है, अब आगे बढ़थन। अब हमला मिली से बॉक्स में एक फ़ोन, ये फ्री होम सर्विस के कार्ड, चार्जिंग केबल, चार्जर, सिम इजेक्टर टूल और एक ठन बैक केस जो कि बढ़िया है। अब करथन ये फ़ोन ला चालू। फ़ोन ला पहले ही चालू कर दे रहे हूँ। ठीक है, बाकी ये है रिस्पॉन्स फटाफट करते दे। ठीक है, फ़ोन ला देखे जाए तो ये मेरे ही 3 ठन ट्रिपल कैमरा, जिसमें एक 50 मेगापिक्सल के है, 2 मेगापिक्सल के अल्ट्रा वाइड और एक ठन माइक्रो है VGA कैमरा। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे लावा ब्लेज 5G लिखा है, एमआर भी कुछ लिखा है तिल देख लो। साइड में यहाँ पे है वॉल्यूम अप डाउन के बटन, सिम इजेक्ट करे के सिम कार्ड स्लॉट, ऊपर डहर कुछ नहीं है। ये डहर है फिंगरप्रिंट सेंसर और यही पावर ऑन ऑफ के बटन है। ठीक है, और नीचे डहर है टाइप सी चार्जर, स्पीकर स्टीरियो टाइप है, ये माइक और ये 3.5mm जैक। सबले पहले हम फ़ोन के स्पेसिफिकेशन में देख चुके हैं कि ये फ़ोन आते 128 GB रोम और 4 GB रैम और 3 GB वर्चुअल रैम जो UFS 2.2 ला सपोर्ट करते हैं। ठीक है, तो अब देखथन एकर सेटिंग में कि का फीचर है। अबाउट फ़ोन ये देखो, अभी 16 GB यूज़ हो गए है और 128 GB टोटल है। ठीक है, और ओकर बाद इमें एंड्रॉयड 12 के भी अपडेट है, चेकिंग फॉर अपडेट। एंड्रॉयड सिक्योरिटी अपडेट है 1 नवंबर 2022 के। ये एंड्रॉयड 12 में रन करते हैं। तब मैं यहाँ इला कर सिम टूल ला दिखत हूँ कैसे है। सिम इजेक्टर टूल से तो ये हरे हाइब्रिड सिम स्लॉट दे, तो इमें एक मेमोरी कार्ड और एक सिम या 2 सिम लगी और कोनो मेमोरी कार्ड नहीं लगी। तो ये डालते हूँ मैं एम सिम, ये देखो दिखा थे 3G BSNL के हरे। अब मैं दिखे तो हमें कॉल करके 198। इनमें पहला फीचर तो है कॉल रिकॉर्डिंग जो कि बेनाम वाला है, अनोनिमस कॉल रिकॉर्डिंग। म्यूट। तो यहाँ पे कोई अनाउंसमेंट नहीं होते, एला आप देखे सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे देख लो संगवारी मन, कोई रिकॉर्डिंग नहीं होते। ठीक है, इला मैं हटाया था, स्पीकर में डाल देता हूँ। हिंदी के लिए 1 दबाएं, प्रेस 2 फॉर इंग्लिश। चलो ठीक है, रखत हूँ। अब संगवारी मन इमें एक खास फीचर भी है। इमें एक फीचर है अनोनिमस कॉल रिकॉर्डिंग, हाँ मतलब बैकग्राउंड में यूट्यूब प्ले करे के। तो ये देखो यूट्यूब ला इसे चालू करे हो, ये फीचर प्रीमियम मन ला मिलते जे मन खर्चा करे हते में नहीं मिले। तो अब एक बार एल देख लेता हूँ। ये जैसे कि बोले ये बाबा बागेश्वर,
अब यहाँ पे एला कर देता हूँ बैकग्राउंड, ये बंद। और ये नोटिफिकेशन आ गई बैकग्राउंड में चलत करके। अब ये बंद करना है तब यहाँ खोले हो, यूट्यूब में गयो, ये बंद कर दो। तो ये एक प्रीमियम फीचर है। ये फ़ोन में एक चीज़ देखियो संगवारी मन कि एमे अत्तेक सारा ऐप भरे है, आप मन सब देख सकत हो, लेकिन फ़ोन के अपन के खुद की गैलरी ऐप नहीं है। गूगल के फ़ोटोज़ है और गूगल की फाइल्स है, फाइल मैनेजर एक खुद के नहीं है, ठीक है। तो संगवारी मन फ़ोन में कौन कौन से ऐप है जो बाय डिफ़ॉल्ट है, मैं अभी तक में कोई ऐप इंस्टॉल नहीं करे हूँ। तो आप मन देख सकते हो, मैं चाहो तो पॉज करके भी देख सकते हो कौन कौन से ऐप है। तो फ़ोन की बैटरी और चार्जर चार्जिंग टाइम के बारे में बात कर लेते हैं। तो इनमें है बैटरी 5000 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी, जो कंपनी यहाँ प्रेफर बता है। चार्ज 15 वाट की चार्जिंग सब सपोर्ट करते और 12 वाट चार्जर इन बॉक्स में है। 2 घंटा 50 मिनट में ही अपन चार्जर से चार्ज होते हैं, बहुत लंबा टाइम है। 4G टॉक टाइम 50 घंटा के और चार्जर तो बहुत सुस्त लगत है। और इनमें देखिए कोशिश करें कि कितना 5G बैंड है, वैसे छत्तीसगढ़ में 5G बैंड आया नहीं है। क्या करबे, अब कैसे करबे, हमें डिटेल दे भी नहीं है। चलो वो 5G बैंड पता चल ही तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, ज़रूरत नहीं है संगवारी मन। ये 5G बैंड है इकर N41, N77, N78, N1, N3, N5, N8, N28, N41, N77, N78, कुल मिला के इतना 5G बैंड है। और ये फ़ोन हर रन करते मीडियाटेक डेमोसिटी 700 प्रोसेसर में, ऑक्टा कोर प्रोसेसर। तो बने असन तो लगत फ़ोन है, देखे में भी बढ़िया है, काम भी बढ़िया करत है, अभी फास्ट है। अभी ताकि एक समझ में आई कितना फास्ट चली। फ़ोन 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट करते, इला मैं दिखा देता हूँ सेटिंग में। डिस्प्ले स्क्रीन रिफ्रेश रेट, ये ठीक है। फ़ोन में एक और फीचर भी है, जो स्क्रीनशॉट लो तो पूरा स्क्रीनशॉट नहीं आए। जैसे मैं यहाँ का सैमसंग यूज़र हूँ तो हिसाब ले बताता हूँ, जैसे कि ये है। अब मैं यहाँ एक फीचर बारे बताऊँ, ये अत किया थे, बल्कि एक नीचे आप मन देख सकते हो, ये गूगल है आधा कट गए सेव, पर सेटिंग में नीचे तक गूगल के आधी ड्यूरा स्पीड भी है, वहाँ तक नहीं ली से। अगर मोर सैमसंग के फ़ोन होती तो आगे तक लेती। तो ठीक संगवारी मन, ये रही मोर रिव्यू ये फ़ोन के बारे में। तो आप मन ला कैसे लगी से फ़ोन मोर बताओ कमेंट में, ठीक है। और भी एक बारे में कुछ जानना होही तो मोला कमेंट कर दूँ, ठीक है। और मैं एक जवाब देवनागरी लिपि में छत्तीसगढ़ी में दूँ। पसंद आए तो दबा के लाइक करो।